अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं जवेरियाज़ किचन और आज मैं हमारे किचन में आपको बताऊंगी कि आप कैसे प्रिजर्व कर सकते हैं गाजर और मटर को। सर्दियों में आप इसे प्रिजर्व कर लें और पूरा साल इस्तेमाल कीजिए। गाजर और मटर प्रिजर्व करने के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत है उसमें शामिल है 1 किलो गाजर, जिसके मैंने बड़े पीसेस कट कर लिए हैं। अगर आप चाहें तो क्यूब्स भी कट कर सकते हैं। देखिए, मैंने इसके बड़े पीसेस कट कर लिए हैं। मैंने 1 किलो गाजर इस्तेमाल की है, आप क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। 1 किलो मटर, जिसे मैंने छील के साफ़ कर लिया है। 2 टेबल स्पून साबुत शक्कर, जिप लॉक बैग्स। मैंने डिफरेंट साइज़ के जिप लॉक बैग लिए हैं, आप पॉलीथीन बैग भी ले सकते हैं। तो शुरू करते हैं गाजर और मटर को प्रिजर्व करना। मैंने एक देगचे में पानी को गर्म कर लिया है, पानी गर्म हो चुका है। अब इसमें ऐड करूंगी 1 टेबल स्पून शक्कर, इन दोनों चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें ऐड कर लेंगे गाजर। सारी गाजरें ऐड कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे और 2 मिनट हम गाजरों को उबालेंगे। दो मिनट हो चुके हैं, अब गाजरों को पानी से निकाल लेंगे। मैंने तमाम गाजरें निकाल ली हैं। अब मैंने पानी का एक बॉल लिया है, उसमें ऐड की है बर्फ़। पानी बिल्कुल ठंडा होना चाहिए। इसमें गाजरें ऐड कर लेंगे और 3 से 4 मिनट इस पानी में गाजरों को छोड़ देंगे कि गाजरें बिल्कुल ठंडी हो जाए। अब मैंने एक प्लेट में गाजरों को फैला दिया है कि ये खुश्क हो जाए और शुरू करते हैं मटर को प्रिजर्व करना। एक देगचे में मैंने पानी गर्म कर लिया है, इसमें ऐड करूँगी 1 टेबल स्पून शक्कर। इन दोनों चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। एक किलो गाजर और 1 किलो मटर प्रिजर्व करने के लिए हम 1 टेबल स्पून शक्कर का इस्तेमाल करेंगे। और अब इसमें ऐड कर लेंगे मटर। अब इसे हम 1.5 मिनट उबाल लेंगे। डेढ़ मिनट हो चुका है, मटर उबल चुके हैं। अब निकाल लेंगे मटर को। अब मैंने वापस एक पानी का बोल ले लिया है। पानी आपका यक ठंडा होना चाहिए। इसमें मैंने बर्फ़ डाल दी है। मटर डाल देंगे और 3 से 4 मिनट छोड़ देंगे मटरों को भी पानी में कि ये कम्प्लीटली ठंडे हो जाएं। 3 मिनट के बाद हम मटरों को प्लेट में निकाल लेंगे। गाजरों और मटर को पानी से निकाल के मैंने प्लेट में फैला दिया है और इसे कम्प्लीटली खुश्क कर लिया है। गाजरों और मटर को प्रिजर्व करने के लिए सबसे मेन टिप यह है कि ये बिल्कुल खुश्क होने चाहिए, पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अब लेंगे जिप लॉक बैग और फिल करेंगे मटर इसमें। आप छोटे या बड़े बैग्स बना सकते हैं। मैंने एक बैग रेडी कर लिया है और अब इसे सील कर लेंगे। इसमें एयर बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, आपको एयर निकाल के फिर इसे सील करना है। अब दूसरा जिप लॉक बैग लेके मैं इसमें फिल करूंगी गाजर।
मैंने गाजर के बड़े पीसेस इसलिए किए हैं कि फिर मैं इसे गाजर का अचार भी बना सकती हूँ, गजरेला भी बना सकती हूँ। अगर मैं इसके छोटे पीसेस कट कर लूँगी तो कद्दूकश करने में मुझे बहुत ज़्यादा मुश्किल होगी। मैं हमेशा बड़े पीसेस कट करके प्रिजर्व करती हूँ। देखिए मैंने इसे फिल कर लिया है। अब इसे भी सील कर लेंगे और इसी तरीके से तमाम बैग रेडी कर लेंगे। सील कर लें और इसी तरीके से आप अपनी नीड के हिसाब से छोटे बड़े बैग रेडी कर लें। मैंने तमाम बैग्स रेडी कर लिए हैं। अब आप इसे फ्रीज़र कर लें। जब ये फ्रीज़ हो जाए तो आप इसे पूरा साल इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर आप गर्मियों में बनाएं गजरेला, मटर का पुलाव, मटर की सब्ज़ी, ये परफेक्ट पूरे साल रहेंगे। बस इसकी एक ही टिप है कि ये बिल्कुल खुश्क होने चाहिए और गाजर को आपको 2 मिनट उबालना है और मटर को 1.5 मिनट। इससे इसका कलर भी ख़राब नहीं होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियोज़ को लाइक करें, शेयर करें, फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, दुआओं में याद रखिएगा।